सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ स्वागत है जी ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ YouTube चैनल ਤੇ। दोस्तों अधीन सेवावां चोण बोर्ड पंजाब वालों क्लर्क की भर्ती संबंधी नवी अपडेट जारी की गई है, जिस दी डिटेल विच जानकारी तुहानूं अगे वीडियो विच मिलेगी। कृपा करके वीडियो नूं लास्ट तक जरूर देखियो। दोस्तों जेकर तुसीं साडे चैनल ते पहली बार विजिट किया है तो चैनल नूं सबसक्राइब करो ताकि पंजाब विच जदों भी कोई नवी वैकेंसी आवे ਜਾਂ किसी भी वैकेंसी संबंधी नवी अपडेट आवे उसकी जानकारी सब तो पहला तुहानूं मिल सके। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हाँ तो अपडेट बारे डिटेल विच जानकारी हासिल करते हाँ। दोस्तों नोटिफिकेशन आउट किया गया है, अधीन सेवावां चोण बोर्ड पंजाब वालों नोटिफिकेशन आउट किया गया है। क्लर्क की भर्ती के संबंध में नवा नोटिफिकेशन आउट किया गया है। क्लर्क की भर्ती का इश्तिहार नंबर 15/2022 अधीन क्लर्क दी पोस्टां आउट की गई सन। क्लर्क दी पोस्टां लई जिहड़ा 6 अगस्त 2023 रिटन टैसट कंडक्ट किया जा रहा है, जिस दे संबंध में सबसक्राइब लैण लई प्राप्त गतिविधियां नूं विचारण उपरंत टेबल ए ते दर्शाए उम्मीदवार नूं बोर्ड वालों तैयार किए पैनल विचों पेपर सैटर ते सबसक्राइब मुहैया करवाया जाएगा अते ये उम्मीदवार अपने नाल अपना सबसक्राइब नाल लैके आण। दोस्तों ਜਿਹੜੇ भी कैंडीडेट्स ने सबसक्राइब के लिए प्रति बेनतियां दित्तियां सन उन्होंने विभाग वालों जो सबसक्राइब मुहैया करवाया जाएगा। उन्होंने अपने नाल सबसक्राइब जो नहीं नाल लैके जाना। सबसक्राइब नूं संपर्क करने लई उम्मीदवार उन्होंने नाम के सामने दर्शाए गए अधिकारी कर्मचारी नूं संपर्क करनगे। दोस्तों टेबल दिता गया है उम्मीदवार का वेरवा जिन्हों ने प्रति बेनतियां दित्तियां सन विभाग नूं सबसक्राइब के संबंध में किहड़ी कैटेगरी ते संपर्क लई कर्मचारी की जानकारी दी गई है, नाम दिता गया है तो मोबाइल नंबर दिता गया है। अपने नाम के सामने जोड़े कर्मचारी का नंबर दिता गया है, तुसीं उन्होंने सबसक्राइब के लिए जो संपर्क करना है। दोस्तों टोटल 8 कैंडीडेट्स ने सबसक्राइब के लिए प्रति बेनतियां दित्तियां सन जिन्हों की जानकारी दी गई है, जिन्होंने सबसक्राइब जो मुहैया करवाया जाएगा विभाग वालों। तो दोस्तों ये साडी अज की नवी अपडेट क्लर्क की भर्ती के संबंध में। वीडियो चंगी लगी वीडियो को लाइक जरूर करो। जोड़े कैंडीडेट क्लर्क का एग्जाम देने जा रहे हैं उन्होंने ऑल द बेस्ट, उन्होंने एग्जाम बहुत वधिया होवे। वीडियो को अपने दोस्तों नाल भी जरूर शेयर करो जोड़े क्लर्क का एग्जाम देने जा रहे हैं। चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नवी जानकारी के नाल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।